हाय दोस्तों, हमारे YouTube चैनल कोमल इलेक्ट्रॉनिक्स वर्क में आपका स्वागत है। आज हम लेकर के आए हैं आपके सामने सीलिंग फैन। बहुत से लोगों के घरों में सीलिंग फैन होते हैं जो कुछ दिन के बाद आवाज़ करने लगते हैं, चरर चरर की आवाज़ आती है। तो गाइज आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं, आपके सामने वीडियो लेकर के आए हैं जो बहुत ही नॉलेजफुल होने वाला है। तो गाइज उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।